ट्रैक्टर का डाबर पट्टा फंस गया। अबे कहाँ हो बे, ट्रैक्टर का नया ऑर्डर आया, जल्दी आ। अगर बाबू तेरे पीछे तो है, पीछे देख क्या कर रहा है तू। अबे वहाँ क्या बैठो, जल्दी उतरो, ट्राली जोड़ने लगो मेरे को, चलो। अंदर अंदर लो, अंदर अंधे अंधे। अरे भाऊ डाबर पट्टा नीचे करने का। अबे ये नीचे ही नहीं हो रहा है ना बे, शायद एयर ले ली। अबे तुमको एयर निकालते आती है क्या? अरे भाऊ हमको कुछ नहीं आता, तू तो ड्राइवर आदमी ना, तेरे को आता होगा, हम तो ABCD नहीं मालूम हमको। सरको सरको, क्या हुआ बे? अरे यार बताओ, डाबर पट्टा फंस गया है, नीचे ही नहीं हो रहा है। रुक जाओ, मैं निकाल देता हूँ।